दोस्तों नमस्कार, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आज हम आ रखे हैं अपने खेतों में। और यहाँ पे मैंने 2 साल पहले एक वीडियो शूट की थी, एक वीडियो बनाई थी कि यहीं पे जो है हमने एक लकड़ी का पेड़ काट के और सर्जन के लिए स्टॉक इकट्ठा किया था। आज फिर 2 साल बाद हम वहीं उसी जगह पे आ रखे हैं। और आप देख सकते हैं ये जो है ये हमने घास कटवाया है किसी से, 2-3 लेडीज़ों से घास कटवाया है। और ये जब काटा हमने तो हरा था ये, और 2 या 3 दिन के बाद जो है ये सूख गया है। और इसकी ये देखो एक एक करके हमने जो है इसको बांध के रखा हुआ है और ये पूरा ढेर लगा रखा है। और अभी दोस्तों हम लोग इस पेड़ पे, ये देख सकते हैं आप लोग, ये जो पेड़ है तो इस पेड़ पे जो है हम लोग इसको स्टॉक मतलब इस पेड़ पे लगाएंगे इसको। और हमारे यहाँ इसको उत्तराखंड गढ़वाल में इसको पुरेड़ा बोलते हैं। और हो सकता है पौड़ी में कुछ और बोलते होंगे, लेकिन हमारे टिहरी गढ़वाल में इसको पुरेड़ा बोलते हैं। तो एक एक पुली को लगाएंगे ऐसे 1-2 ऐसे गोलाई में लगा के फिर ये ऊपर जाएगा। और 7-8 महीने बाद जो है फिर भैंसों को ये खिलाया जाएगा, क्योंकि अभी तो घास बहुत सारा है। आप देख सकते हैं ये पूरा हरा हरा घास है, अभी पूरा हरा हरा नज़र आ रहा है। वहाँ पे नीचे लेडीज जो हैं घास काट रही हैं, आप देख सकते हैं, शायद दिखाई दे रहा होगा आपको। काफ़ी नीचे वहाँ पे लेडीजें जो है घास काट रही हैं। और आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं आप लोग, ये सामने जो है पहाड़ है, काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है और एकदम अभी हरा हरा सा है। और ये देख सकते हैं आप लोग, चीड़ का पेड़ है, तो हमारे यहाँ चीड़ भी होता है। तो उधर उस साइड देख सकते हैं आप लोग, तो उधर पूरा जंगल है। और यहाँ देख सकते हैं आप लोग, तो ये अभी हरा हरा घास है, लेकिन ये किसी और का है, हमारा नहीं है। हमारा जितना था हमने काट दिया और अब इस पेड़ पे लगाएंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग, ये जंगली फ्रूट है और काटना इसको, ये तो काला काला सा है लेकिन काफ़ी मीठा होता है। आप खा के देखो। वाह, कैसा लग? अच्छा है। अच्छा है। क्या नाम है इसका? गरावा हैं? गरावा। गराला। तो ये किस पेड़ पे होता है बताना ज़रा। यही तो है। यही है ना? अच्छा, लेकिन अभी इसमें यार और भी है क्या? जॉब के टाइम पे जॉब करना पड़ता है और घर के टाइम पे घर का काम करना पड़ता है खेतों में। हम लोग पहाड़ी लोग हैं, काम तो करना पड़ेगा। ये जो घर में भैंस वगैरह हैं उनके लिए जो है चारा है, स्टॉक करना बहुत ज़रूरी है ना। 6 महीने बाद फिर इसको जो है अपने भैंस के लिए ले जाया जाएगा। और दोस्तों देख सकते हैं आप लोग, वहाँ पे आगे जंगली मुर्गा है, कुर कर रहा है वो, लेकिन ये जा रहा है उसके पीछे। देखते हैं इसको जंगली मुर्गा मिलता है कि नहीं मिलता। और वो मेरे को बोल रहा है कि हल्ला मत करो, बोला वहाँ जंगली मुर्गी है वहाँ पे। तो देखने जा रहा है कि जंगली मुर्गी है कहाँ पे है, पकड़ने जा रहा है उसको। मिलेगा इसको जंगली मुर्गी? हाँ। मिलेगी? नहीं मिलेगी, उड़ जाएगा वो। है? थोड़ा आगे होगा, देख उसने अपनी आवाज़ बंद कर दी जंगली मुर्गी ने। अब नहीं पता लगेगा कहाँ पे भागी हुए हो।
गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में। हो पिजोरे मेरे पहाड़ को, हो पिजोरे मेरे पहाड़ को, ठंडो पानी। तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग, अंधेरा हो गया, लेट हो गया और अभी लगा नहीं है, टाइम लगेगा, कम से कम 10-15 मिनट और लगेगा। भाई अंधेरा हो गया, बाप रे, देख सकते हैं अभी तक काम पूरा नहीं हुआ। ये देख सकते हैं आप लोग, काफ़ी अंधेरा हो गया यार, घर भी जाना है। लगाओ भाई, फटाफट लगाओ, बहुत लेट हो गया। गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में। बहुत रात हो गया सच में, आज इतनी रात हो गई ना। और ये लगा रखा है, आप सॉरी हम आपको दिखा नहीं सकते क्योंकि रात बहुत ज़्यादा हो गई है, दिखाई नहीं दे रहा है। ये पूरा पुरेड़ लग गया है ऊपर तक क्योंकि रात हो गई ना। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।